मिस्टर बीन जी के लिए तो भाई छींकना बड़ा मुश्किल हो गया था, खासकर जब कोई बड़े लोगों के साथ आप बैठे हो। देखो क्या क्या ट्रिक अपना रहे हैं भाई। छींक आ रही है लेकिन नाक में हाथ। ओहो हो, छींकने का तरीका। और बगल वाले देखो भाई, उनका रिएक्शन देखो। ओ भाई, छींक नहीं पा रहे बेचारे। गाइस लाइक करें।